एक बार की बात है, एक बड़ा तोता और उसका छोटा बच्चा तपते रेगिस्तान में रहते थे। सूरज आसमान में आग बरसा रहा था और चारों ओर रेत ही रेत थी। दोनों को बहुत प्यास लगी, पर पानी कहीं नहीं मिल रहा था। तभी बड़े तोते ने दूर एक चमकती जगह देखी। वो उड़कर वहां पहुंचा। वहां एक छोटा सा तालाब था, जिसे कुछ पेड़ों ने छांव दी हुई थी। उसने जल्दी से अपने बच्चे को बुलाया। दोनों ने ठंडा पानी पिया और पेड़ की शाख पर बैठकर आराम किया। उस दिन से उन्होंने सीखा कि उम्मीद कभी नहीं छोड़नी चाहिए।